Hello students, how are you? I hope all children are good. I am also good by the grace of God. Now I start with the subject of science. And the unit number 5, animals. Many animals live on the earth. बहुत से जानवर जो हैं ज़मीन पर रहते हैं. Some live on land and some like fish live in waters. कुछ जो है वो ज़मीन पर रहते हैं and some और कुछ like fish जैसे कि मछली live in water पानी में रहती है. सम इंसेक्ट्स लिव इन द ग्रास. कुछ कीड़े मकोड़े जो घास में रहते हैं. मैनी कैन फ्लाई. और बहुत से जो उड़ते हैं. बर्ड्स मेक देयर नेस्ट इन ट्रीज. परिंदे दरख्त में अपना घोंसला बनाते हैं. एनिमल्स लिव इन डिफरेंट प्लेसेस एंड डिफरेंट वेज. जानवर जो है मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से रहते हैं. स्पेशल बॉडी पार्ट्स. Animals have different body parts to help them live, find food and move. जानवर जो हैं जानवरों के जो जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्से होते हैं वो उनको रहने में मदद करते हैं, खुराक तलाश करने में और हरकत करने में. बर्ड्स हैव विंग्स टू फ्लाई. परिंदों के पर होते हैं जो उड़ने में मदद करते हैं. दे हैव बीक्स टू कैच वर्म्स एंड ईट टू ग्रेन एंड सीड्स. वो चोंच रखते हैं कीड़े मकोड़ों को पकड़ने के लिए एंड उनको खाने के लिए. ग्रेन अनाज एंड सीड बीज को. डक्स एंड फ्रॉग हैव वेब्ड फीट टू हेल्प देम स्विम. बतख और मेंढक के जुड़े हुए पैर होते हैं जो उनको तैरने में मदद करते हैं. अ जिराफ हैज़ अ लॉन्ग नेक. इट कैन ईट द लीव्स ऑफ टॉल ट्रीज. जैरिफ की लंबी गर्दन होती है जो कि लंबे दरख्तों में से पत्ते खाने के काम आ सकती है. वाइल्ड एनिमल्स. जंगली जानवर. वाइल्ड एनिमल लिव इन फॉरेस्ट एंड जंगल. जंगली जानवर जो होते हैं फॉरेस्ट जंगल और जंगलात में रहते हैं. मैनी वाइल्ड एनिमल ईट प्लांट्स. जो बहुत से जंगली जानवर होते हैं वो पौधे खाते हैं. सम ईट अदर एनिमल्स. सम कुछ जो होते हैं दूसरे जानवरों को ही खाते हैं. स्कैवेंजर्स सच एज द एनी वाइल्ड डॉग एंड द वॉल्चर ईट डेड एनिमल्स. स्कैवेंजर जो कि बहुत से अजीब तरह के जानवर होते हैं सच एज जैसा कि हाइना, वाइल्ड डॉग जंगली कुत्ते एंड वॉल्चर गिद्ध ईट डेड एनिमल जो कि मरे हुए ही जानवर खा लेते हैं. ठीक है. डोमेस्टिक एनिमल्स. सम एनिमल्स कैन बी टेम. कुछ जो जानवर होते हैं मुकाबला किया जा सकता है. दे कॉल्ड डोमेस्टिक एनिमल्स जिनको हम लोग घरेलू जानवर भी कहते हैं. सम लिव इन द हाउसेज एज पेट. कुछ जो घरों में रहते हैं एज अ पेट मतलब के घर के जानवर. अदर आर केप्ट ऑन फार्म. और कुछ जो दूसरे होते हैं जिनको फॉर्म भी रखा जा सकता है. दे हेल्प इन मैनी वेज. जो हमारी मदद करते हैं बहुत से तरीक़ों से. पेट्स आर आवर फ्रेंड्स. पेट्स जो हमारे दोस्त होते हैं. दे आर आल्सो यूज़फुल टू. ये हमारे लिए बहुत मुफीद होते हैं. कैट्स चॉइस अवे माइस. बिल्लियाँ जो चूहों के पीछा करती हैं. सम डोमेस्टिक एनिमल गिव अस मिल्क. जो कुछ घरेलू जानवर होते हैं वो दूध देते हैं. मैनी पीपल ईट द फ्लैश ऑफ दीज एनिमल. बहुत से लोग जो होते हैं वो जानवरों का गोश्त खाते हैं. दीज एनिमल आर बर्ड्स. दे गिव अस एग्स. ये जानवर कुछ परिंदे भी होते हैं. दे गिव अस एग्स जो कि अंडे देते हैं. दीज एनिमल गिव अस सिल्क. ये जो जानवर हैं वो हमें सिल्क देते हैं. वूल, फर एंड लेदर. ठीक है. जिससे हम लेदर की जैकेट होती है, फ़र वाले कपड़े होते हैं, वूल होती है, सिल्क हमें ये वॉर्म सिल्क क्राफ्ट ये जानवर हैं जो कि ये बनाते हैं. बेबी एनिमल्स. मैनी एनिमल्स हैव बेबीज़ डैट लुक लाइक दैम. बहुत से जानवरों के बच्चे होते हैं जो कि उन जैसे ही नज़र आते हैं. अदर एनिमल्स डू नॉट लुक देयर
लाइक देयर पेरेंट्स, और कुछ जो जानवर होते हैं वो अपनी पेरेंट्स के साथ नहीं के जैसे नहीं नज़र आते। फ्रॉग एंड फिश लेज एग इन द वाटर, मेंढक और मछली जो हैं अंडे देते हैं पानी में। बेबी फ़िश आर कॉल्ड फ्राई, बेबी फ़िश को बच्चे को हम फ्राई कहते हैं। बेबी फ्रॉग्स आर कॉल्ड टेडपोल, मेंढक के बच्चों को हम लोग टेडपोल कहते हैं। दे डू नॉट लुक लाइक देयर पेरेंट्स, जो कि अपने पेरेंट्स के जैसे नहीं नज़र आते।